दोस्तों, नाइजीरिया के नॉर्थ इलाके में रहने वाले लोग इतने बेखौफ होते हैं कि वो हाइना जैसे भयानक जानवर को खेल तमाशा दिखाने के लिए घर पर पालते हैं। ये जानवर इतना ज्यादा गुस्सैल होता है कि शेर और चीते जैसे जानवर भी इसके पास जाने से कतराते हैं, लेकिन ये लोग तो इन्हें जंजीरों में बांधकर तमाशा दिखाते हैं। कहा जाता है कि पहले के समय में यहाँ की गैंगस्टर लोगों को डराकर उनसे पैसे वसूल करने के लिए इस जानवर का इस्तेमाल करते थे। साथ ही ऐसा ही एक इंसान है केविन, जिसने लगभग 15 साल से अधिक समय हाइना और जंगली शेरों के साथ बिताया है, जिन्हें लायन मैन भी कहा जाता है।